हाय एवरीवन, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। वेलकम बैक टू दीप ऑल इन वन चैनल। आशा करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा रैंडम डे काइंड ऑफ व्लॉग। अभी फ़िलहाल नहा धोकर आई हूँ, सिर धुला है मैंने और पूजा मैंने कर ली है। उधर आपको दिखे तो दिया जल रहा है, तो दिया बाती हो गई है, पूजा हो गई है और यहाँ पर मेरी चाय बनने लग गई है। इधर मैंने राजमा बॉईल करके रख दिया है। आज लंच में राजमा बनाने वाली हूँ अद्वी के लिए। ये दूध की कैन है, ये फिनिश हो गई है तो मुझे बाहर बिन में डालनी है। और अगर पीछे बैकग्राउंड में नॉइज़ आ रहा हो तो प्लीज़ सॉरी, क्योंकि अद्वी मैडम ने उधम मचा के रखी हुई है। इतना शोर गुल, इतना हा हुल्ला रहता है ना, इतनी शैतानियाँ उसकी चल रही हैं आजकल। कांट टेल यू, पूरा दिन मुझे घर समेटने में, उसके साथ खेलने में ही निकल जाता है। तो यस, उधर उसकी शैतानियाँ चल रही हैं। तो अभी बस मैं चाय पीऊँगी और आज इवन बनाना भी फिनिश हो गया है। मेरे वो जो लड्डू मैंने बनाए थे वो लड्डू भी फिनिश हो गए हैं। तो आज मुझे बस ये खाली चाय पीनी पड़ेगी। मूंगफली रखी है, मैं थोड़ी सी मूंगफली रोस्ट करूँगी तो वो लूँगी। और यस, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही इजी सी मिठाई जो ब्रेड के साथ बनती है और आप रक्षाबंधन पे ट्राई कर सकते हैं उसको। बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं है, इजीली, बहुत इजी वाली मिठाई है। मेरी पर्सनल फेवरेट है क्योंकि मैं ब्रेड से बहुत सारी चीज़ें बनाती हूँ, बहुत सारी चीज़ें, इतनी सारी तो मैंने शेयर भी की हुई हैं। रबड़ी हो गई उसकी, और एक बार मैंने एक शाही टुकड़ा जो बनाया था यम यम ब्रेड करके, लास्ट ईयर मैंने ईद व्लॉग से पहले शेयर किया था, जब लोग बकरीद से पहले मुझसे मांग रहे थे कि कौन सी रेसिपी हम लोग कुछ नई तरह की मिठाई ट्राई करें, तो वो मैंने तब शेयर करी थी। और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो मैं ब्रेड से बनाती रहती हूँ। तो यस, आज ब्रेड की मिठाई होगी। बहुत ज़्यादा डिटेल दे देती हूँ मैं, है ना। लोग बोर हो जाते हैं, कमेंट आते हैं दीपिका आपकी वीडियो बहुत लंबी होती हैं। तो मुझे लगता है कि सारी बातें डिटेल में बता दूँ ताकि लोगों को कोई कन्फ्यूजन ना हो, उधर चाय ना निकल जाए बात बात में। तो यस, ब्रेड की मिठाई बनाने वाली हूँ और मैं बनाने वाली हूँ एक बहुत ही यमी सा स्नैक। मैंने वो स्नैक पहले भी शेयर किया था, लेकिन बहुत टाइम हो गया, साल भर से शायद ऊपर हो गया होगा। बहुत सारे लोग नए जुड़े हैं तो उन लोगों को नहीं पता है, और लोग बहुत सारी वीडियोस जो हैं वो नहीं देखते हैं पुराने वाली। तो आज मैं वो शाम के टाइम बनाऊंगी मैं, तो अद्वी का एक तरह से इवनिंग स्नैक भी हो जाएगा। मेरा तो वो डिनर ही हो जाएगा एक्चुअली, क्योंकि मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद है और यूपी का बहुत फेमस स्नैक है। हम जब कॉलेज में थे तो हम लोग ब्रेक वगैरह में बहुत खाया करते थे। जब एक दो बार मूवी देखने के लिए गए, दीदी भैया के साथ जाते थे, हम आपके हैं कौन, हम देखने गए थे तो वहाँ पर ब्रेक में खाना, तो पुरानी पुरानी यादें ताज़ा हो जाती हैं। तो अगर आपको जानना है कि वो कौन सा स्नैक है, सो कीप ऑन वॉचिंग। वैसे आपको वीडियो के थंबनेल में वो दिख ही गया होगा, बट चलो फिर भी मैं थोड़ा सा सस्पेंस बना देती हूँ अपनी तरफ से। सो यस, स्टे ट्यून्ड एंड कीप ऑन वॉचिंग। अभी बस मैं चाय पी लेती हूँ। फिर से आ गई हूँ किचन में और अब मैं बनाने वाली हूँ लंच, और लेट ही हो गया, मुझे ऑफिस का थोड़ा सा ज़्यादा काम था तो बस वो करने लगी मैं। और मोस्टली जो है 1 बजे तक अद्वी खाना खा लेती है, और अब मैं 1 बजे किचन में आई हूँ। बट उसने थोड़े फ्रूट खा लिए हैं तो शी इज़ फाइन। और जब मैं चाय पी रही थी तो उसने मेरे साथ मूंगफली वगैरह भी खाई है, तो थोड़ा चटर पटर तो चलता ही रहता है बीच बीच में, बट जो प्रॉपर होता है वो नहीं खाया उसने। तो बस अब मैं फटाफट बना देती हूँ। राजमा की रेसिपी मैंने अभी कुछ दिन पहले शेयर करी थी, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। बहुत ईजी है, बहुत आसान से बन जाता है। और राजमा, कई बार राजमा छोले ये चीज़ें मैं एक्स्ट्रा भी उबाल कर रखती हूँ, कभी भी एज अ चाय
चाट की तरह आप खा सकते हैं, लाइक चना चाट खा ली, राजमा की चाट, आलू काट के डाल लें और उनके ऊपर टमाटर काट के डालें, नींबू निचोड़ लें, चाट मसाला डालें, तो बहुत हेल्दी स्नैक हो जाता है, बच्चों को भी पसंद आता है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं अक्सर इसी तरह शाम को, जैसे कभी मुझे लगता है कि मैं हैवी फील कर रही हूँ, मुझे नहीं खाने का मन है, तो मैं बस वो एक बोल में निकालती हूँ और उनकी चाट बना के खा लेती हूँ। एंड इग्नोर माई हेयर, बस मैंने ऐसे ही लपेट लिए हैं, सूख गए हैं, बस मुझे कॉम्ब करना था, लेकिन फिर मुझे लगा कि टाइम लग जाएगा, तो बस मैं फटाफट आ गई हूँ किचन में। और अब मैं बनाना शुरू करती हूँ लंच, बिकॉज उसको अब अच्छे वाली भूख लग गई है। तो चलिए फिर अब मैं मिलती हूँ आपसे शाम के टाइम। थोड़ा सा दिखा देती हूँ कि किस तरह से बना रही हूँ, हालांकि आप जानते ही हैं, तो बस थोड़ा सा। और उसके बाद फिर मैं शाम को जब स्नैक और मिठाई बनाऊंगी तब आपको मैं डिटेल रेसिपी। तो यहाँ पर राजमा मेरा बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितनी थिक इसकी ग्रेवी तैयार हुई है। एक बार चला के दिखा देती हूँ आपको, लुक। और ग्रेवी पता कैसे चलती है कि हाँ वो अच्छे से पक गया है, जब उसके ऊपर फ्रॉथ आनी बंद हो जाती है। आप देखते होंगे जब भी आप इस तरह मसालेदार सब्जी बनाते हैं या करी बनाते हैं, तो जब आप पानी डालते हैं उसके बाद पहला बॉयल आने के बाद ऊपर झाग आने शुरू हो जाते हैं। तो अगर वो झाग चले जाते हैं, इसका मतलब आपकी ग्रेवी बहुत अच्छे से पक चुकी है। तो यहाँ पर जितने भी झाग थे वो चले गए हैं, तो ये अच्छे से पक गई है। इस पॉइंट पर बस आपको अब ये देखना है कि आपको कितनी थिक रखनी है। मेरे हिसाब से ये अब बिल्कुल परफेक्ट है, तो मैं गैस अब बंद कर दूँगी। तो इधर राजमा मसाला मेरा तैयार हो गया है और इधर राइस जो है मेरे वो भी उबल गए हैं। तो बस अब फटाफट मैं सोना बेटा को दे देती हूँ खाना और आपसे मिलती हूँ फिर शाम के टाइम। तो अब शाम के अराउंड 5 बज चुके हैं और मैं फिर से आई हूँ किचन में इवनिंग स्नैक बनाने के लिए। और मैंने और अद्वी ने बस यही खा लिया था, उसके बाद डिनर की जो है वो ज़रूरत ही नहीं पड़ी। मैंने थोड़ा सा लेट खा लिया था तो मेरा ये डिनर ही हो गया था। यहाँ पर मैंने कुछ आलू जो हैं वो बॉयल करके रख लिए थे, थोड़ा सा सॉल्ट डाला था और बिल्कुल छोटे छोटे आलू थे, तो 2 सीटी में ही बिल्कुल डन हो गए थे वो। और इनको बस अब मैं पील करके रख लूँगी। और बहुत ही बेसिक सी पटेटो पैटी, आलू की जो पेटीज होती हैं वो मैं बनाने वाली हूँ। और हमारे यहाँ पर ये बहुत फेमस है, देवबंद, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, मेरठ, ऑलमोस्ट हर जगह समोसा और आलू पेटीज जो है वो आपको हर स्ट्रीट शॉप पर मिल ही जाएंगी जहाँ पर मिठाई वगैरह मिलती है। तो बहुत फेमस है। दिल्ली का मुझे याद नहीं कि वहाँ पर मिलती है या नहीं मिलती है, शायद मैंने वहाँ कभी नहीं खाई, पर अब पता नहीं क्या पता मिलने लगी हो, क्योंकि मैं 10 साल पहले दिल्ली रहा करती थी, तो 10 साल में तो दुनिया इधर की उधर हो गई, बहुत कुछ चेंज हो गया। सो नो आइडिया, लेकिन हाँ हमारी तरफ ये बहुत ज़्यादा मिलती है और सभी को बहुत पसंद आती है और बहुत ही बेसिक सी रेसिपी है। यहाँ पर आलू जो हैं वो मैंने छील के बिल्कुल तैयार कर लिए हैं। इसके बाद मैंने कढ़ाई चढ़ाई है यहाँ पर, और जैसे ही कढ़ाई गर्म हुई है उसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है और ऑयल के गर्म होने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा हींग डाला है। जब आप इस तरह की थोड़ी हैवी चीज़ें बनाएं तो हींग जरूर डालें, इससे डाइजेशन बेटर रहता है और ये हैवी नहीं लगती हैं। इसके बाद मैंने 1 चम्मच भर के इसमें पंचफोरन डाला है और पंचफोरन के बाद थोड़ा सा धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और रेड चिली पाउडर डाला है। आधा आधा चम्मच के करीब
करीब मैंने डाला होगा। पंचफोरन की रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बेसिकली 5 मसाले होते हैं इसमें, मेथी, जीरा, राई, कलौंजी और सौंफ, ये 5 चीज़ें होती हैं। इसके बाद मैंने इसमें आलू जो है उनको हाथों से ही फोड़ कर डाल दिया है और मैं बिल्कुल बेसिक से यहाँ पर बना रही हूँ। जो हमारी तरफ मिलती हैं उनमें और कुछ भी ऐड नहीं होता है, बस यही सारी चीज़ें होती हैं। आप चाहें तो इसमें अनियन भी यूज़ कर सकते हैं, मटर डाल सकते हैं, काजू डाल सकते हैं, पनीर डाल सकते हैं, जो आपका मन करे वो आप डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें सॉल्ट और थोड़ा सा चाट मसाला जो है वो ऐड कर दिया है। इन सारी चीज़ों को मैं 1 मिनट के लिए ऐसे ही रोस्ट कर लूँगी और अगर बड़े बड़े चंक हैं कुछ आलू के तो उनको फिर मैं तोड़ लूँगी। इसके बाद बस आप इसको सिम हीट पर कर दें और इसको आप कवर करके रख दें थोड़ी देर के लिए, और थोड़ी ही देर बाद जो है ये बहुत अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे और बहुत ही अच्छी ये स्टफिंग बन के तैयार हो जाएगी। इस स्टफिंग को आप ब्रेड के जो पकोड़े होते हैं उनके लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं, समोसे के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत सारे वेज हैं और जैसे आप इसमें वेरिएशन लाना चाहें वैसे आप ला सकते हैं। तो मैंने इसको बिल्कुल बेसिक बनाया है जैसी हमारे यहाँ पर मिलती है वही टेस्ट लाने के लिए। थोड़ा सा पोटैटो मैशर से मैश कर लिया है ताकि, और बिल्कुल हलवा ही ना कर दे इसका, थोड़ी सी कणी इसके अंदर रहनी चाहिए, तो छोटे छोटे से कण होने चाहिए इसके अंदर। तो बस हल्का सा मैश किया है और बस ये स्टफिंग हमारी बिल्कुल तैयार हो गई है। इसको मैं ठंडा होने के लिए रख दूंगी और तब तक मैं बनाना शुरू करती हूँ मिठाई। और यहाँ पर मैंने लिया है ये आलमंड पाउडर है, बादाम का पाउडर, बादाम पीस कर आप तैयार कर सकते हैं। 1 टेबल स्पून लिया है। 1 टेबल स्पून मैंने इसमें डेसिकेटेड कोकोनट डाला है, नारियल का बुरादा। पिंच ऑफ मैंने इसके अंदर डाला है इलायची पाउडर, कार्डमम का पाउडर, और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ शुगर। तो मैंने इसमें डाली होगी 1.5 टेबल स्पून के करीब। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, आपको कितना मीठा पसंद है, लेकिन इतना परफेक्ट रहता है क्योंकि इसमें ऊपर से मीठा दूध भी डलता है। तो इनको हमारे यहाँ पर जो है वो ब्रेड रोल बोला जाता है, मलाई वाले रोल, तो वो मैं बनाने वाली हूँ। और इसके बाद ये है एक्स्ट्रा थिक क्रीम, और ये बिल्कुल मलाई होती है जैसे घर में दूध के ऊपर मलाई मिलती है, बिल्कुल ये वही वाली है। यहाँ पर दूध के ऊपर इस तरह से मलाई नहीं आती है तो हम इस तरह से पैकेट लेकर आ जाते हैं। तो इस मलाई का मैंने 1 टेबल स्पून भर के लिया है। इसके बाद आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला दें और ये अपने आप में ही बहुत टेस्टी होता है। तो कुछ भी ना बनाएं, बस ऐसे ही इसको खा लें तो भी बहुत अच्छा लगता है। तो हमें हमेशा से आदत है कि खाने के बाद थोड़ा बहुत कुछ मीठा खा लो, तो मैं कई बार इस तरह से बना लेती हूँ और बस थोड़ा सा 1 चम्मच खा लिया तो वो मीठे की क्रेविंग शांत हो जाती है। तो इन चीज़ों को आप बिल्कुल अच्छे से मिला लें, एक जान कर लें बिल्कुल। ये यहाँ पर हमारी स्टफिंग जो है बिल्कुल तैयार हो गई है ब्रेड मलाई रोल बनाने के लिए। इसके बाद मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड ली है और मैं रिकमेंड करूँगी कि आप वाइट ब्रेड ही लें, ब्राउन ब्रेड वगैरह ना लें, उनका टेस्ट फिर इसमें अच्छा नहीं आएगा। तो भले चीज़ थोड़ी खा लें लेकिन जो उसका प्रॉपर टेस्ट है उसी के साथ खाएं। तो मैं हमेशा इसीलिए सारी चीज़ें खा लेती हूँ लेकिन बिल्कुल थोड़ी थोड़ी खाती हूँ, तो ऐसा भी नहीं कि मुझे पछताना पड़ता है या मुझे लालच आता है किसी चीज़ का कि हाय मैं ये नहीं खा सकती हूँ क्योंकि ये हैवी है। तो मैं भले ही उसमें से 1 टुकड़ा खा लूँ, 2 टुकड़े खा लूँ, लेकिन खाऊंगी वही जिसमें प्रॉपर टेस्ट होता है। तो मैंने इनके कॉर्नर्स काट लिए हैं और उनको मैं ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए यूज़ कर लूँगी। इसके बाद जो ये ब्रेड बची है इनको बस मैं थोड़ा सा फ्लैट कर लूँगी रोलिंग पिन से। और मम्मी हमें स्कूल में इस तरह से ये बना कर दिया करती थी। मैं तो इनको खैर इसके बाद रबड़ी में डिप करूँगी, लेकिन मम्मी बिल्कुल इसी तरह करके और इनके ऊपर ये जो मलाई वाला मिक्सचर है ये लगा के और एक रोल हमें दिया करती थी स्कूल लंच बॉक्स में, क्योंकि मम्मी ने ही बिगाड़ा है हमें मीठा जो है वो खिला खिला के खाने के बाद। और अब ये आदत इस तरह से पक गई है कि अब खाने के बाद बिना मीठे के काम नहीं चलता है। तो इस तरह से वो रोल बनाकर दे देती थी। हम इसको चीनी मलाई वाली ब्रेड बोला करते थे। तो कुछ भी पराठा वगैरह मम्मी देती थी और साथ में फिर ये भी दे देती थी, तो बहुत टेस्टी लगती थी। और स्कूल में जो है वो फ्रेंड्स जो है एक दूसरे का फिर लेकर खाते थे। तो एक ब्रेड देती थी उसमें से एक ही टुकड़ा मुश्किल से मिलता था, बाकी सब हम में बट जाता था।
वो दिन भी खैर अलग ही थे, क्या कहें उनको। तो यहाँ पर आप देख ही रहे हैं, तो मैंने 1-1 टेबलस्पून मिक्सचर लिया है और ब्रेड के ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर लिया है उसको, और उसके बाद ब्रेड को मैंने अच्छे से रोल कर दिया है इसके ऊपर। और इस तरह से ये रोल बनके तैयार हो जाते हैं, और ऐसे भी ये बहुत टेस्टी लगते हैं। आप ऐसे भी बच्चों को दे सकते हैं, अगर आप ना ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस है कि बच्चों को मीठा नहीं देना है, लेकिन अगर कभी कभार आप देना चाहें तो इस तरह से भी ये बहुत टेस्टी लगते हैं। इसके बाद क्योंकि इनका साइज थोड़ा बड़ा है, तो मैंने बिल्कुल इनको बाइट साइज का बना लिया है, बीच में से कट कर लिया है और छोटे छोटे रोल मैंने यहाँ पर काट लिए हैं इनके। आप इनसे भी छोटे कर सकते हैं अगर चाहें तो। इसके बाद ये है दूध। ये मैंने थोड़ी देर पहले जब आलू में बॉईल कर रही थी तभी मैंने गर्म करके रख लिया था, और थोड़े से मैंने इसमें सैफरन डाल दिया था, तो इससे इसका रंग जो है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आ गया है। इसके बाद मैंने इसमें 1.5 टेबल स्पून भर के डाला है कंडेंस्ड मिल्क, और इसी वजह से मुझे इस दूध को पकाना नहीं पड़ा है, ये खुद से थिक हो गया है। और बस आपको इसको मिलाना है, और दूध ये बिल्कुल ठंडा होना चाहिए इस स्टेज पर। अगर कंडेंस्ड मिल्क नहीं है तो फिर आपको दूध को थोड़ा उबाल कर थिक करना है, और उसमें थोड़ी सी चीनी डालनी है ताकि वो थोड़ा सा रबड़ी वाला उसका टेक्सचर आ जाए। लेकिन कंडेंस्ड मिल्क के साथ जो है ये काम ईजी हो जाता है। इसके बाद मैंने 3 रोल जो हैं वो इस तरह से सर्विंग डिश में रख दिए हैं, और इसके बाद मैं इसके ऊपर डाल दूंगी ये सैफरन वाला मीठा दूध, एंड इट इज़ सो ऑसम। ये बहुत अच्छा है, बहुत जल्दी बनने वाली मिठाई है। आप इस तरह से ब्रेड जो हैं वो असेंबल करके रख लें, उनके अंदर मलाई लगा के रख लें और दूध बना के रख लें, और फिर जब आपके गेस्ट आने वाले हों और आप जब अपने खाना सर्व करें तो उस टाइम पर आप इनके ऊपर ये इस तरह से दूध डाल दें, और जब तक वो खाना खाएंगे तब तक आपकी डेजर्ट जो है वो बहुत अच्छे से बनके तैयार हो जाएगी, और ये बहुत अच्छी लगती है। इसके बाद मैंने सारे रोल जो हैं वो एक ही बोल में अकोमोडेट कर दिए हैं, और सारे आ गए थे, और इनको इसी तरह डूबा रहने दें और थोड़ा सा कवर करके फ्रिज में रख दें। तो ये ठंडे ठंडे मलाई रोल जो हैं ये बड़ी बड़ी मिठाइयों को फेल कर देते हैं, बनाने में ईजी हैं, नॉट सो मच कुकिंग, एंड सो सो टेस्टी, सो डिलिशियस। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये कैसे लगे आपको। इसके बाद मूव करते हैं पोटैटो पैटीज की तरफ। तो ये है पफ पेस्ट्री शीट, और ये हर बेकरी पर अवेलेबल होती हैं। इंडिया में आपको इजीली मिल जाएंगी, सब जगह मिलती हैं। घर पर भी बना सकते हैं, लेकिन यह है कि थोड़ा टीडियस प्रोसेस होता है। बहुत बार उस आटे को मारना पड़ता है, बटर लगाओ, फिर उसको रोल करो, फिर फ्रिज में रखो, तो थोड़ा सा टीडियस रहता है। और यहाँ पर गर्मी का अंदाजा आपको होगा कि मुझे इसको खोलने में बड़ी दिक्कत हो रही थी। मैंने सिर्फ 5 मिनट के लिए इसको फ्रिज से बाहर निकाल कर रखा था ताकि ये बहुत ज़्यादा ठंडी ना हो, लेकिन आई थिंक वो मैंने गलती ही की थी कि हाँ इसको इस तरह से निकाल के रखा, और ये बिल्कुल ऐसे चिपचिप सी हो गई थी और बहुत लूज हो रही थी। ये बिल्कुल कड़क सी ही होती है। तो बस मैंने इसको खोल लिया है, और इसके बाद मुझे जिस तरह के रोल बनाने हैं मैं इसको इसके पेपर आता है, बटर पेपर लगा हुआ, उसके ऊपर से निकाल लूंगी। और आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये थॉ हो रही है, और ये ऐसे होनी नहीं चाहिए। तो बस इसको फिर मैंने चॉपिंग बोर्ड के ऊपर रख लिया है इस तरह से, और मैं इसको फिर बीच में से काट लूँगी। जो हमारी तरफ देवबंद में पेटीज मिलती हैं वो ट्रायंगुलर शेप की मिलती हैं, तो बीच में आप इस तरह से ये स्टफिंग रख लें, और मेक श्योर जो स्टफिंग है वो ठंडी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म ना हो। ऐसा ना हो कि बिल्कुल भाप उठती हुई आप डाल दें, तो फिर वो अच्छी नहीं बनेगी, सौगी सी हो जाएगी। तो स्टफिंग को आप ठंडा कर लें, और फिर दूसरी तरफ से आप इसको इस तरह से ओवरलैप कर दें, और यहाँ पर ये जो पेटीज है ये बनके तैयार है। आई नो बहुत सुंदर नहीं लग रही है, लेकिन बनने के बाद ये ठीक ठाक हो जाएगी। और बस इसको फिर आप जो है इस तरह से ट्रे में रख दें, और हमें इन चीज़ों को बेक करना है। तो मैंने 180 डिग्री सेल्सियस पर इनको 15 मिनट के लिए बेक किया है। और अगर आपके पास अवन नहीं है तो आप एक कढ़ाई ले लें, और कढ़ाई को गरम करें, फिर उसके ऊपर स्टैंड रख दें, जो जाली का स्टैंड आता है, और उसके ऊपर आप ट्रे रख दें, और उसको 20 से 25 मिनट के लिए बेक कर लें ढक कर। तो थोड़ी सी स्मेल आती है अगर आप कढ़ाई में इस तरह से करते हैं, क्योंकि नीचे कुछ नहीं होता है, तो वो बहुत देर तक मटेरियल जो है वो जलता रहता है। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं अगर चाहें तो, ना अवन हो। तो यहाँ पर ये सारे मैंने बनाकर तैयार कर लिए हैं, बड़े वाली मेरे लिए और छोटे छोटे रोल्स जो हैं वो अद्वी के लिए, क्योंकि रोल्स बनाने मुझे ज़्यादा इजी लगे, क्योंकि ट्रायंगल का बहुत अच्छा शेप जो है वो नहीं आ रहा था, तो वो देखने में अच्छी नहीं लग रही थी। इसके बाद बस मैंने इनको अवन में रख दिया है, और थोड़ी ही देर बाद जो है ये बिल्कुल डन हो जाएंगी। और बीच में मैंने इनको एक बार पलट दिया था,
और ये देखिए 20 मिनट आई थिंक मुझे लगे हैं, क्योंकि मैंने इसको मिडिल शेल्फ पर किया है। अगर बिल्कुल अपर शेल्फ पर आप इसको रखते हैं तो फिर ये अंदर तक क्रिस्पी नहीं होती हैं। तो बीच में एक बार पलटा था 10 मिनट बाद, और उसके बाद फिर से पकाया था। और ये देखिए कितनी खस्ता हमारी पोटैटो पैटीज़ जो हैं वो बन के तैयार हो चुकी हैं। और बहुत अच्छा ये स्नैक है और सबको बहुत पसंद आता है। इसको आप थोड़ी सी सैलेड, टमाटो केचप या फिर ग्रीन चटनी जिसके चाहें आप इसको सर्व कर सकते हैं। और मस्ट ट्राई रेसिपी है ये। और बहुत हैवी भी रहती है, मैं ये नहीं कहूँगी कि हाँ हल्की रहती है, हैवी रहती है। तो डिनर में आप इसको खा सकते हैं। इसके बाद आपको किसी और चीज़ को खाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी। तो आज की जो दोनों चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, दोनों बहुत जल्दी बन जाती हैं, ईज़ी हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। और यहाँ पर क्रस्ट आप इसका देख ही सकते हैं कि कितना अच्छा बना हुआ है। So everything is done now. पैटीज बन गई हैं और ब्रेड मलाई रोल जो है वो भी तैयार हो गया है। अभी टेस्ट नहीं किया है, बस भोग लगाया भगवान जी को। और अब जो है उसको टेस्ट करेंगे खाने के बाद। आई एम श्योर कि अच्छा ही बना होगा और बहुत इजी है बनाना एक्चुअली। और बस आप इसको असेंबल करके रख लें और जब आपके गेस्ट आने वाले हों बस आप तब इसके ऊपर उस दूध को डाल दें, केसर वाले को, और बहुत ही अच्छी और बहुत ही इजी बन के तैयार हो जाती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और गर्मी ने हद पार की हुई है, बहुत बुरी हालत है, बहुत गर्मी हो रही है। तो बस अभी मैंने पूजा की है और सब कुछ तैयार है, अद्वी को खाना दूंगी और अब खुद बैठ के भी खाएंगे। तो यस, अगर ये वीडियो कहीं पर भी अच्छा लगा हो किसी भी पॉइंट पर तो इसको प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि कैसी लगी। और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। और फिर से मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ आपके अपने दीप्स ऑल इन वन चैनल पर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। लॉट्स ऑफ लव टू यू ऑल। बाय बाय।